जहां एक तरफ पाकिस्तान में एक क्रिकेट मैच के लिए पूरा हेलीकॉप्टर मैदान सुखाने में लगा था, वहीं कुछ किलोमीटर दूर 18 लोग पानी के तेज बहाव में बह गए और उन्हें बचाने कोई नहीं आया। ये घटना पाकिस्तान के खैबर की है, जहां भारी बारिश के बाद बाढ़ आ गई। लोग फंसे हुए थे, मदद की गुहार लगा रहे थे, लेकिन न कोई रेस्क्यू टीम पहुंची और न ही कोई हेलीकॉप्टर। सबसे चौंकाने वाली बात तो यह है कि उसी वक्त पाकिस्तान के एक और शहर में एक क्रिकेट मैच को बचाने के लिए हेलीकॉप्टर उड़ाया जा रहा था, ताकि ग्राउंड सूखा रहे और मैच टाइम पर शुरू हो जाए। 18 लोगों की जान चली गई और सरकार सिर्फ बयान देती रह गई। न समय पर अलर्ट दिया गया, न कोई इमरजेंसी प्लान। ये लापरवाही नहीं, ये एक सिस्टम फेलियर है। क्या इंसानों की जान की कीमत एक क्रिकेट मैच से भी कम हो चुकी है? आपके हिसाब से किसकी सबसे बड़ी गलती थी, प्रशासन, मौसम विभाग या पूरी व्यवस्था?